अरे यहाँ तो पैसे और आदमी फंसा है, चलो मैं पैसे उठा लेता हूँ। मेरी मदद करो। नहीं नहीं, अरे वाह, पैसे पैसे। चलो मैं इस आदमी की मदद करता हूँ, इस पत्थर को साइड हटाता हूँ। ये लो ड्रिल मशीन। धन्यवाद, अब मैं इससे खुदाई करता हूँ। अरे ये क्या, अब ये मशीन छीन लेता हूँ और अब मैं इससे खुदाई करता हूँ। अरे मैं तो नरक में चला गया। अरे चलो मैं खुदाई करता हूँ। अगर दोस्तों आप मेरी मदद करना चाहते हो तो वीडियो को लाइक कर दे। अरे वाह, मुझे मशीन मिल गई। अरे मैं तो स्वर्ग में चला गया।